हर रांची वालों, मेरा नाम राहुल है। एज ए टेक्नीशियन रांची में जॉब करता हूँ। कस्टमर का कहना है हीटिंग ठीक है, लेकिन बीच बीच में आवाज़ करता है बहुत ज़ोर से। चेक करने पे पता चला इसी फ़ैन से आवाज़ है। मेरे पास फ़ैन था नहीं, नया लेके आया। एलजी का ओरिजिनल है। फिट किया, इसको चालू करके चेक किया, एकदम प्रॉपर चल रहा है। एम्पियर भी ठीक लेके चल रहा है, 6 एम्पियर। अगर आपको भी सर्विस चाहिए तो कॉल करें। थैंक यू सो मच।